तो लौंडो आओ तुमको हातिम ताई के क्रिंज वर्जन से मिलाते हैं। चल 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 चल। मैं आपको छोड़ देता हूँ। मैं यहाँ से तब जाऊंगा जब मेरा अल्लाह मेरी मदद करेगा। आका, इसकी माँ की साकी नाका, इसकी मदद कर रहा है फिर भी ये मदद नहीं ले रहा है। अम्मा जी तुम्हारी ये क्रिंज वाली वीडियो अगर हातिम देख लेता तो कसम से अपनी जादू तलवार तुम्हारी गांव में डाल के तुम्हारे चूतरों का भरता बना देता। मैं तुम्हारी मदद करने के लिए वो मोटरसाइकिल अल्लाह ने ही भेजी थी और ये कार भी। किसान भाई ये सब तो ठीक है, लेकिन उस जमाने में थार और कार तुम्हारे अब्बू देके गए थे क्या? अब बोल ना मेरा। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो।